हेलो एवरीवन, राधे राधे। आज फिर से बच्चों के फेवरेट सूजी के चीले बनाए हैं लंच में। उसके लिए मैंने सूजी को पानी में भिगोकर रख दिया और मेरे पास ओरिगानो के पाउच पड़े थे, वो 2 ओरिगानो के पाउच मैंने इसमें डाल दिए और नमक मिर्च डालकर इसको थोड़ी देर के लिए मैंने रेस्ट करने के लिए रख दिया। सूजी फूलती है इसलिए पानी ये सारा वो सोक कर लेगी। मैंने थोड़ा सा इसको हिलाने के बाद इसको रेस्ट करने के लिए रख दिया था। रेस्ट करने के बाद अब इसमें मैंने ब्लेंडर चला दिया। ब्लेंडर चलाने से और भी स्मूथ पेस्ट बन जाता है और तवे पर चिपकता भी नहीं है। नहीं तो सूजी खड़ी सूजी होती है तो फिर वो दाने दाने से तवे पे बहुत चिपकते हैं। ये रात को मैंने सारी वेजीज काट के फ्रिज में रख दी थी और अब मैंने इसमें ऐड कर दी है। मेरे पास स्वीट कॉर्न नहीं थे, स्वीट कॉर्न से और भी इसका टेस्ट अच्छा हो जाता है। बस मैंने इसमें कैप्सिकम, अनियन और टमाटो ही ऐड किया है। आपके पास जो भी वेजीज़ हो वो ऐड कर सकते हो। और यहाँ पर मैंने अपने 2 तवे रखे हैं क्योंकि सुबह सुबह और भी जल्दी होती है और साथ में वीडियो बनाओ तो और लेट हो जाता है, इसलिए दोनों तवों पर बैटर अपना डालकर मैंने दोनों चीले अपने रेडी कर लिए हैं। और उसके बाद मैं इस पर थोड़ा सा ऑयल साइडों में से स्प्रेड कर दूँगी ताकि ये साइडों में से चिपके नहीं तो वो साइडों में तवे पे चिपक जाते हैं, फिर वो हटते नहीं हैं और चीला तो बहुत बुरी तरीके से तवे पे चिपक जाते हैं। जैसे ये अभी हुआ है, यही होता है। जैसे ये अभी हो गया था ऐसे ही। फ्रूट ब्रेक के लिए मैंने उसको यहाँ पर मैंगो दिया है और ये मैं थोड़ी एस्थेटिक वीडियो बनाते हुए, थोड़ी कटिंग ऐसे करते हुए, जिसमें कि मेरे पास सुबह जल्दी टाइम नहीं होता, फिर भी मैं थोड़ा टैलेंट दिखा देती हूँ अपना। आजकल हम लोग इंस्टाग्राम ज़्यादा चलाते हैं ना, तो बस वही वीडियो देख देख के ये मोटिवेशन मिलता रहता है। बस यहाँ पे चीले बनकर रेडी हो गए हैं, उनको मैं पलट देती हूँ और दोनों तरफ से देखो आप गोल्डन हो जाएंगे तब आप इनको हटा लेना। और यहाँ पर जो बचा हुआ मैंगो था वो मैंने अपने स्टाइल से कटिंग करके उसके लंच बॉक्स में रख दिया। और ये मैंने मीशो से ऑर्डर करे थे कुछ फॉक अपनी बेटी के लिए, क्योंकि बेटा तो मेरा सिंपल ले जाता है, बेटी को ही नए नए चोंचले चाहिए होती हैं। और लंच बॉक्स में मैंने पेपर लगाकर दोनों लंच बॉक्स अपने रेडी कर लिए हैं। लंच बॉक्स रेडी करने के बाद मैं यहाँ पर अपनी वही टमाटर, लहसुन और मिर्च की चटनी रेडी कर लूँगी और थोड़ा सा काला नमक डाल के। इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। और ये भी मैंने चटनी, क्योंकि मैं इनको वो बाज़ार वाली सॉस कम देती हूँ। यहाँ चीले बनकर रेडी हो गए और मैंने इनको दो दो उनके टिफ़िन में डालकर रख दिए हैं। आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया तो लाइक, शेयर और कमेंट कर दिए, नहीं तो कोई बात नहीं। राधे राधे, बाय बाय।